हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आपकी गाड़ी में से कुछ अनोइंग सी आवाज़ आती है, जैसे मान लो दो मेटल के पीस जब रगड़ते हैं ना, या कभी आपने फील किया होगा जब भी आप ब्रेक मारते हो तो इस तरीके की स्क्विलिंग या मतलब इस तरीके की बहुत चिल्लाने की चीखने की आवाज़ आती है इस तरीके से, तो आप लोगों को आज की वीडियो में बताऊंगा 7 ऐसे कॉजेज़ या 7 ऐसे रीज़न जिसकी वजह से ये जो आवाज़ें आपको अंडर द हुड या गाड़ी में से आपको आती है, तो आप लोग जो है जान के पहचान जाएंगे कि नहीं, ये शायद प्रॉब्लम इस वजह से आ रही है। ठीक है, अगर आप लोगों को जानकारी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर कर लीजिएगा। नंबर 1 आप लोगों को बताता हूँ। कई लोग इस बेल्ट को बोलते हैं, देखो जैसे आप यहाँ पे बेल्ट देख रहे होंगे नीचे, ठीक है, तो कई लोग इसको सर्पेंटाइन बेल्ट भी बोलते हैं और कई लोग इसको फैन बेल्ट भी बोलते हैं। ठीक है, तो जैसे ये जो बेल्ट आप देख रहे हो ना, ये देखो आपको दिखाता हूँ, देखिए जहाँ पे कोड भी आपको लिखा हुआ नजर आ रहा होगा, तो ये बेल्ट की देखो एक लाइफ होती है। ठीक है, तो जब कई बार क्या होता है, समय से पहले भी कुछ चीज़ें वर्न आउट या ख़राब होनी शुरू हो जाती है। अगर इस बेल्ट में आप लोगों को कुछ क्रैक्स नज़र आ रहे हैं या इसका कुछ मिस अलाइनमेंट हो रहा है, तो इसकी वजह से आप लोगों को ये जो चीखने जैसी जो आवाज़ें आती है, गाड़ी स्टार्ट करते हो ना, बरसात में खास तौर से ये आवाज़ आती है। ठीक है, लेकिन कुछ टाइम बाद ये आवाज़ चली जाती है। बट अगर ये आवाज़ परमानेंट आ रही है, कई लोगों के आपने देखा होगा गाड़ी में से बिल्कुल परमानेंट की आवाज़ आती है। अगर बेल्ट बहुत ज़्यादा पुरानी होगी तो उसको रिप्लेस करा दो, या कुछ मिस अलाइनमेंट हो गया तो वो एक बार मैकेनिक के पास जाके आप चेक करवा सकते हैं। ठीक है, नंबर 2 रीज़न क्या होता है, देखो गाड़ी के अंदर ना ऑल्टरनेटर होता है। ठीक है, अब ऑल्टरनेटर का काम क्या होता है, आप लोगों की गाड़ी में बिजली प्रोवाइड करना। ठीक है, मतलब वो पावर हाउस हो गया। उसकी वजह से क्या होता है, गाड़ी में ये जो बैटरी होती है ये बैटरी चार्ज होती है। अब ऑल्टरनेटर के अंदर क्या होता है, एक पुली होती है। ठीक है, उस पुली के अंदर क्या होता है, बेरिंग होता है। तो जो बेरिंग होता है ना, अगर वो बेरिंग बहुत ज़्यादा पुराना हो गया है या वो मतलब उसकी कंडीशन ख़राब हो रही है, तो बेरिंग का ख़राब होने की वजह से भी ऑल्टरनेटर की जो पुली के अंदर ये बेरिंग होता है वो ख़राब होने की वजह से भी ये आवाज़ आप लोगों को फील हो सकती है। तीसरा रीज़न क्या होता है, देखो यहाँ पे क्या होता है ना, इंजन का जो एक पार्ट होता है जिसको बोलते हैं आइडलर पुली। ठीक है, अभी जो आइडलर पुली होती है ना, ये क्या काम करती है, ये मतलब एज ए टेंशन आप कह सकते हो, तनाव जो होती है ना वो प्रोड्यूस करती है, और ये गाइड करता है जो इसके अंदर जो आपका वाटर पंप होता है, आपको अल्टरनेटर होता है, और आपका साथ में जो पावर स्टीयरिंग होता है, इन सबको क्या करता है, पावर प्रोवाइड करता है। तो मान लो अगर इस जो आइडलर पुली है मिस अलाइंड हो रही है या वो बहुत ज़्यादा पुरानी हो गई है, तो इनमें से भी एक कारण होता है। आप लोगों को ये जरूर चेक करवानी पड़ेगी कि कहीं ये आइडलर पुली सही से काम तो नहीं कर रही है। अगर वो सही से काम नहीं कर रही है, उनमें से भी एक रीज़न होता है कि आपकी गाड़ी में से बहुत ज़ोर सी आवाज़ आएगी। ठीक है दोस्तों, नंबर 4 कारण क्या होता है, देखो गाड़ी में सस्पेंशन होते हैं। ठीक है, अब ये सस्पेंशन क्या होता है, इनकी एक लाइफ होती है। मान लो ये सस्पेंशन बहुत ज़्यादा पुराने हो गए, या आप लोगों ने इनको ऐसे रगड़ा है, मतलब आपकी ऑफ रोडिंग बहुत होती है, या आप लोग इनका बिल्कुल ध्यान नहीं करते हो, तो सपोज करो अगर कुछ भी एक भी सस्पेंशन क्या होता है मिस अलाइंड हो गया या पुराने हो गए, तो इनके अंदर जो स्प्रिंग कॉइल होती है ना, यहाँ से आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पे देखो जो स्प्रिंग होती है, अगर मान लो ये स्प्रिंग पुराना हो गया या कोई मतलब ये बहुत ज़्यादा पुरानी कंडीशन में आ गए, तो ये आवाज़ करते हैं। ठीक है, इनकी वजह से जो ये मिस अलाइंड हो रही है, पूरी बॉडी आप लोगों की गाड़ी की सफ़र करेगी। ठीक है, जिसकी वजह से ये आवाज़ आना लाजमी है। 5वां रीज़न है दोस्तों, आपने सुना होगा गाड़ी में वी बेल्ट होती है। अब मान लो ये जो वी बेल्ट होती है, इसका काम क्या होता है, ये पूरे ड्राइव सिस्टम को लीड करता है, मतलब उसको गाइड करते हैं कि कैसे काम करना है। ठीक है, अगर मान लो ये वी बेल्ट पुरानी हो जाए, वही क्रैक्स वगैरह आ जाए, या उसके अंदर भी मिस अलाइनमेंट हो जाए, उनमें से भी एक रीज़न होता है जिसकी वजह से बहुत ज़ोर से जो गाड़ी में जो आवाज़ आने का रीज़न होता है वो ये बन सकता है। नंबर 6 और इम्पॉर्टेंट रीज़न, हमारी गाड़ी के अंदर देखो 4 टायर लगे हैं। अब इन 4 टायरों में भी आपको पता है घुमाने के लिए वो जो मैंने बताया था बॉल बेरिंग्स होते हैं, ये बॉल बेरिंग्स यूज़ होते हैं। ठीक है, अब मान लो ये जो बॉल बेरिंग्स हैं ये पुराने हो जाए, पुराने नहीं, मेरे ही जो देखो गाड़ी है ना, ये लगभग 20,000 किलोमीटर के आसपास चली थी, और पीछे का जो ये टायर है ना, इसमें से क्या होती, बॉबलिंग की आवाज़ आती थी। ठीक है, कई बार क्या होता है जब कुछ गाड़ी स्पीड पकड़ती है ना, वो स्पीड पकड़ने के कारण पीछे से ऐसा लगता है कि अजीब तरीके की आवाज़ आ रही थी। तो जब ये पूरा चेक हुआ तो पता लगा जो बॉल बेरिंग है उसका इशू था। जब बॉल बेरिंग चेंज हुआ तब गाड़ी में जो आवाज़ आने का रीज़न था वो निकल गया। ठीक है, तो वही मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर टायरों में से ये जो बॉल बेरिंग है ये पुराने हो जाए या कहीं ये कुछ गड़बड़ करने लग जाए, तो भी ये गाड़ी में से आवाज़ आने का रीज़न होता है। आप सोचो कि जब गाड़ी कितनी ज़्यादा स्पीड पर जब चलती है, टायर कितनी स्पीड पे घूमते हैं, तो बॉल बेरिंग जब आपस में क्या होता है, फ्रिक्शन पैदा होता है, तो फ्रिक्शन पैदा होने की वजह से क्या होगा, बहुत ज़्यादा इस तरीके की आवाज़ आएगी जो मैंने आपको बताया था, जब 2 मेटल के पीस आपस में रगड़ते हैं। ठीक, लास्ट बट नॉट लीस्ट 7वां रीज़न आप लोगों को बता देता हूँ। गाड़ी में देखो ब्रेक लगाने के लिए जो ब्रेक सिस्टम होता है उसके अंदर ब्रेक पैड्स यूज़ होते हैं। ठीक है, अब कई लोगों को पता ही नहीं होता है, जब आप गाड़ी सर्विस सेंटर पे जाके सर्विस नहीं करवाते हैं तो आपको पता ही नहीं होता कि जो
जो ब्रेक पैड है कब चेंज कराने हैं। अब ब्रेक पैड में मेटल होता है, ठीक है, अब आपका जो ब्रेक पैड होते हैं वो पूरे घिस जाते हैं, तो मेटल का बना होता है, वो पूरे मेटल निकल के आ जाता है। अब मेटल टू मेटल जब आपस में रगड़ेंगे तो कितनी ज़ोर से आवाज़ आएगी। तो अगर आप लोगों का जो ब्रेक पैड है वो बिल्कुल पुराने हो गए हैं, कम से कम 60-70 हज़ार किलोमीटर चला दी और आप लोगों को पता ही नहीं है, तो एक बार ब्रेक पैड आप जरूर चेक करवा लें, ठीक है। तो दोस्तों ये 7 बेसिक मैंने आप लोगों को कॉमन रीज़न बताए हैं गाड़ी में से बहुत ज़्यादा चीख चिल्लाहट वाली आवाज़ आती है, ये रीज़न हो सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को जानकारी पसंद आई प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच, जय हिंद।